देव आके सब लोग नहीं एक एक जना देव मामा तो अपनी बहन का पहले लल्ला के पापा को लल्ले के पापा से ले मैं आदमी बैठे हैं सबका अब पहले 101 रुपया ले मामा ले मामा मामा ले हमारे से हमसे आप बात लेंगे भगवान तुम्हें 100 रुपये जने कितने हम तो आशीर्वाद ले जाओ और लग जाओ एक लोग ले जाओ गाना कितनी आशीर्वाद है आशीर्वाद पहले दोनों आशीर्वाद सब लो रुपया है कितने से दादी ना पहले पहले ले ले पापा पापा कहाँ दे रही ये 10 रुपया कहने दे आई गए सब लोग हाथ जोड़ प्रार्थना आप 20 करें तो भी हम कुछ हमारे मतलब ये ले 10 रुपया 2 ले दे अरे मैं सब जहाज में नहीं सब लोग 20 करें मैं हां परेशान ना हो ये गाओ ये ले 1 रुपया क्या तारा वाली जगह आ रही है। हमें पढ़ाई